तो हेलो गाइस, तो आपको भी ऐसे टीवी बनानी है तो वीडियो को पूरा देखिए और लाइक कर दीजिए यार, सब्सक्राइब लाइक दोनों गाइस प्लीज़। तो मैं बनाना बताता हूँ आपको, ये लाइट कैसे बनाई मैंने। तो वीडियो को यार गाइस प्लीज़ मेरी वीडियो को सब्सक्राइब कर देना यार। मेरा 0 गाइस, ठीक है। मैं मिलता हूँ आपको यहाँ पे जहाँ पे पानी वाली लाइट बना रहे हैं। तो गाइस सबसे पहले अपन को एक फ्लोर चाहिए होगा ऐसे वाला। तो पहले आपको यहाँ पे जहाँ पे फ्लोर बनाया उसके नीचे यहाँ पे लाइट लगा देनी है, जलेगी नहीं। 220 ऐसे लगा देनी है। उसके बाद यहाँ पे लगा, यहाँ पे ऐसा के ऐसे लगा देना है। ऐसा भी इधर भी ऐसे करना और फिर एक तरफ पूरी तरफ रेजिस्ट्रॉन वाली लगा देनी है, दूसरी तरफ ये वाली रेल लगा देनी है। तो अपन को कर लेना है पूरा काम और यहाँ पे ब्लॉक लगाना है। ऐसे ये रेजिस्ट्रॉन टोस लगानी है और ये यहाँ पे रेल रखनी है, इसका ढक्का देखना थोड़ा सा। और ये हमारा बनके तैयार हो चुका है ये। तो देख लीजिए कितना अच्छे तरीके से वर्क कर रहा है ये। तो ऐसे ही न्यू लाइटनिंग एक्सपेरिमेंट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए यार गाइस। इस वीडियो में 3 बार मैंने सब्सक्राइब करने को बोल दिया, तो प्लीज़ यार सब्सक्राइब कर दो। तो मिलता हूँ मैं आपको अगली वीडियो में।